नमस्कार दोस्तों, आप हैं मेरे यानी महेंद्र के साथ और देख रहे हैं YouTube चैनल बिजनेस वर्ल्ड। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए हर रोज ऐसी ही नई नई वीडियोस लेकर आता रहता हूं और आज मैं आपको लेकर आया हूं झंडे वालन में। तो झंडे वालन में ये साइकिल मार्केट है दोस्तों। यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक बाइक और कार्स मिल जाएंगे। जैसा कि आपने देखा होगा, अगर आप कभी इंडिया गेट घूमने जाते हैं, वहाँ पर छोटे छोटे बच्चों को घुमाने के लिए वो कार्स रखी होती है। वहाँ पर आपको 10 मिनट 15 मिनट के लिए 100 रुपए 50 रुपए इस तरह से आपसे चार्ज कर लिए जाते हैं और वही बाइक आपको यहाँ इस मार्केट में काफी सस्ते रेटों में मिल जाएगी। अगर आप होलसेल में लेना चाहें तो आप यहाँ से होलसेल में भी ले सकते हैं और अगर आप अपने घर के लिए, बच्चों के लिए, खेलने के लिए अगर आप लेना चाहें तो एक भी यहाँ से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये कौन कौन सी बाइक किस किस प्राइस रेंज के अंदर मिलेगी वो मैं आपको वीडियो के अंदर पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक बिजनेस वर्ल्ड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे यहाँ पर जो रेड कलर का बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो मेरी आने वाली वीडियो है वो आपको मिलती रहे और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो देख पाए सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे साथ यहाँ विक्रम जी है। विक्रम जी, आपकी शॉप में क्या क्या मिलता है? सर, हमारे पास बैटरी बाइक्स मिल जाएंगी, कार मिल जाएंगे, ट्राइसिकल्स मिल जाएंगे, ओके, स्कूटीज मिल जाती है। अच्छा, सारी चीजें मिलती है आपके पास। अच्छा, यहाँ से होलसेल भी होता है, रिटेल भी होता है? होलसेल भी होता है। अच्छा, ज्यादातर होलसेल होता है। किसी को अपने घर के लिए अगर एक गाड़ी भी लेना है तो मिल जाती है? मिल जाएगी, होलसेल प्राइस में मिल जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको देखिए कार्स मिल जाएंगे इस तरह से, ट्रेडमिल मिल जाएंगे आपको बच्चों के लिए और यहाँ पर ये देखिए स्कूटर भी हैं, ये भी आपको मिल जाएंगे और ये यहाँ पर होलसेल प्राइस के अंदर मिलेंगे दोस्तों। अगर आपको एक चाहिए तो एक भी यहाँ पर मिल जाता है। इस मार्केट की खासियत है कि सिंगल अगर आप लेना चाहें तो सिंगल भी ले सकते हैं और अगर आप इसका बिजनेस करना चाहें तो भी आप यहाँ से होलसेल के अंदर ले सकते हैं। यहाँ पर जो है बाहर से इंपोर्ट होकर आती हैं और यहाँ से पूरे इंडिया में सप्लाई होता है क्योंकि ये काफी बड़ा मार्केट है दोस्तों। तो आइए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर जो ये बाइक्स देख रहे हैं ये किस किस रेट में मिलेंगी। बाइक्स में आपको ये वाला मॉडल मिल जाएगा। ये 2 साल से 4 साल के लिए बेस्ट है। ओके, फ्रंट बैक दोनों चलती है। अच्छा, ये बाइक होगी सबसे। अच्छा, ये इसका प्राइस क्या होगा सर? ये आपको पड़ेगी 2500 रुपए के अंदर ये बाइक मिल जाएगी आपको दोस्तों। ये इलेक्ट्रिक बाइक है सर? इलेक्ट्रिक बाइक है, इसमें ये प्रॉपर बटन स्टार्ट है। अच्छा, बटन से स्टार्ट होती है। देखिए आपको इसके फंक्शन भी दिखाते हैं हम। इसके अंदर लाइट वगैरह भी मिलेगी, ये देखिए। फ्रंट बैक दोनों ऑप्शन। ओके, तो इस तरह से इसके अंदर आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं। इसके अंदर सायरन वगैरह है और ये देखिए इसके बटन्स वगैरह और फुली कंट्रोल्ड है, इलेक्ट्रिक चल सकती है। और कितने साल तक के बच्चे यूज कर सकते हैं? 2 से 4 साल तक बच्चे इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद और नेक्स्ट दिखाइए सर कोई। ये कलर है, इसमें नेक्स्ट आपको ये वाला मॉडल मिलेगा। ओके, ये सभी जो है उसके कलर हैं, ये देख रहे हैं आप। इसमें दूसरा मॉडल है। इसके बाद ये नेक्स्ट सेम है, बैटरी मॉडल भी सेम है बट डिजाइनिंग का फर्क है। ये सब थोड़ा हैवी डिजाइनिंग के अंदर है। अच्छा, ये इसमें फंक्शन सेम है, फ्रंट बैक दोनों ऑप्शन है, प्राइस दोनों सेम। अच्छा, इसमें थोड़ा डिजाइन इसका चेंज हो गया और हैवी क्वालिटी के अंदर आ गया। उसका प्राइस क्या होगा सर? सर वो 2500 के रेंज। ये 2500 रुपए की रेंज में आ जाता है। ये देखिए इसकी कुछ लाइटिंग इस तरह से और लाइटिंग की फंक्शन एक बार जरा ऑन करके दिखाना सर। अच्छा, लाइट भी है, म्यूजिक भी है, तो काफी अच्छी बाइक है। 2500 में मिलेगी यहाँ पर। ये इसका ऑन ऑफ का बटन है, ये यहाँ से जो आप इसको फ्रंट और बैक कर सकते हैं। फ्रंट बैक का बटन है, अगर आपको आगे चलना है तो आगे चलना। अच्छा, पीछे करने हो तो पीछे से स्टॉप रहे। ओके, तो ये यहाँ पर आपको बाइक्स मिलती हैं। देखिए और भी यहाँ पर काफी बाइक्स हैं, इनके भी प्राइस मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, बड़े मॉडल्स भी मिल जाएंगे, वो भी आगे मैं आपको दिखाऊंगा। ये इसी के मॉडल्स हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको कार्स मिलेंगी। तो ये देखिए कार्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी और ये कितने प्राइस की है सर? ये पड़ेगी आपको 5000 रुपए की। ये 5000 रुपए। अच्छा, ओके, ये फुली रिमोट कंट्रोल्ड है। इसको आप मैनुअल भी कंट्रोल कर सकते हैं और रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हैं। अच्छा, वहाँ पर सेफ्टी बेल्ट भी दी गई है, सेफ्टी बेल्ट लगा सकते हैं। रिमोट से भी चल सकती है और अगर आप मैनुअली चलाना चाहें तो मैनुअली भी चला सकते हैं इसको। अब ये देखिए दूसरी कार में आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर ये देखिए दोनों साइड से गेट ओपन है। ओके, ये डबल साइड गेट ओपन है। इसके गेट
अंदर है, फुल एलईडी लाइट्स के अंदर 12 वोल्ट की बैटरी है विद रिमोट। अच्छा, आप इससे 3 स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। विद रिमोट है, 12 वोल्ट की बैटरी के साथ, मैनुअली भी है और रिमोट कंट्रोल भी है। तो इस तरह से इसके फंक्शन होते हैं। साथ में देखिए इसकी की भी आपको मिल जाएगी, इसकी चाबी से लॉक कर सकते हैं आप इसको। गाड़ी ऑन को बटन है, चाबी स्टार्ट है, ऑन करेंगे तो ऑन हो जाएगी। और इसके बाद इसके अंदर ये फंक्शन दिए गए हैं, शॉकर यूजेबल भी है। ओके, शॉकर भी है। और इसका प्राइस क्या है सर? सर ये आपको पड़ेगी सर 7500 रुपए। ये 7500 रुपए में आपको मिल जाएगा। अच्छा, बैटरी वगैरह किसकी कुछ गारंटी वगैरह भी होती है? गारंटी वारंटी पे होती नहीं है, कोई खराबी हो जाती है, ठीक हो जाती है, खर्चे आपको पे करना है। अच्छा, खर्चा पे करना पड़ेगा, रिप्लेस मतलब आप उसको रिपेयर करके दे सकते हैं। सर बैटरी अगर कंप्लीट आती है सर 350 तक की बैटरी मिल जाती है। ओके। और सर छोटे मोटे और ये फुल चार्ज होने के बाद कितने घंटे बैकअप देती है ये? 8 घंटे चार्ज करने पे 2.5 घंटे चलेगी कोई भी। अच्छा, 8 घंटे अगर आप इसको फुल चार्ज करेंगे तो 2.5 घंटे तक इसको कंटिन्यू यूज कर सकते हैं। ठीक है। अभी देखिए एक बिल्कुल ही डिफरेंट आपको कार दिखाते हैं यहाँ पर। अब जो मैं गाड़ी दिखा रहा हूँ सर, हाँ जी, आइटम से आप इसे फोन में यूज कर सकते हो। अच्छा, हैवी क्वालिटी के अंदर बड़ी बैटरी कार होगी। अच्छा, ये हैवी के अंदर में आ जाती है। जैसे आपको मॉल्स में चलानी है, आपको स्पेस है काफी अच्छा। ओके, तो ये हैवी के अंदर आ जाती है। इसका बैकअप भी ज्यादा है, गाड़ी है, स्पीड भी ज्यादा है, हैवी पावर के अंदर है, फुल एलईडी के अंदर लाइट्स है। अच्छा, फुल एलईडी के अंदर है। ये देखिए इसके पूरे में जो है पूरी बॉडी पे आपको इसको इस तरह से एलईडी नजर आएंगी। और इसका पावर भी बहुत ज्यादा है दूसरी गाड़ियों के मुकाबले। और ये मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों है सर? मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों है। कार आप कोई भी लीजिए, बच्चे पैर से भी चलाएगा, आप रिमोट से। ओके, पैर से भी चला सकते हैं और रिमोट से भी चला सकते पैर हैं। से चलेगी, ऑप्शन इसमें। अच्छा, इससे पैर से भी चला सकते हैं। ओके ओके। अगर बच्चा छोटा है तो आप इसकी स्पीड कम भी कर सकते हैं। अच्छा, आप इसकी स्पीड कम भी कर सकते हैं। मतलब काफी सारे फंक्शन है। अगर छोटा बच्चा है, ज्यादा तेज नहीं चलाना चाहते तो धीरे भी चला सकते हैं इसको। अगर आप इसे स्पेस या कमर्शियल आइटम यूज करना चाहते हो, हाँ आप जी, इसकी स्पीड बढ़ा सकते हो। तो काफी हैवी है। और साथ में इसके देखिए शीशे भी दिए गए। और ये क्या है सर? ये सर ये वॉल्यूम कंट्रोल है। अच्छा, अगर आपको म्यूजिक कम करना है, बढ़ाना है, आप इसे आपसे यूज कर सकते हैं। अच्छा, वॉल्यूम कंट्रोल भी इसका कर सकते हैं। और इसका रेट क्या होगा सर? ये सर ये पड़ेगी आपको 9,500। 9,500 रुपए की ये आपको यहाँ पर मिलेगी। और भी काफी सारे डिजाइन है यहाँ पर। चलिए आइए उनके भी मैं रेट बताता हूँ आपको। और ये देखिए कुछ सुपर कार टाइप में भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। ओके, अच्छा, ये देखिए कुछ कमर्शियल आइटम से आप इसको विद रिमोट भी यूज कर सकते हो, मैनुअल भी यूज कर सकते हो। अच्छा, मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों तरह से यूज कर सकते हैं। कमर्शियल आइटम है यानी कि हैवी, दोनों ऑप्शन है इसके अंदर। ओके। बच्चा छोटा है, सीट बेल्ट ऑप्शन दे रखा है, आप रिमोट से कंट्रोल कर सकते हो। अच्छा, रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं, सीट बेल्ट लगा देंगे। हाँ जी, आप हाँ इसको जी, यूज पैर से भी करा सकते हो। ओके। दोनों ऑप्शन मतलब बच्चे को डिपेंड कर रहा है। अगर छोटा बच्चा है उसको रिमोट से कंट्रोल कराना है तो वो भी करा सकते हैं। और ये किस प्राइस रेंज की होगी सर? ये पड़ेगी सर 11,500 रुपए की। 11,500 रुपए की है। और इनका बैटरी बैकअप लगभग वही होता है 2 से 2.5 घंटे तक जो ये चल जाती है, 8 घंटे चार्ज करने पर। तो कुछ इस तरह की आपको बाइक्स जो है वो मिल जाएंगी। और ये कुछ लेटेस्ट मॉडल है, ये काफी कम ही मिलता है आपको अक्सर। और ये देखिए बहुत ही जबरदस्त कार आपको मिल रही है यहाँ पर। ये देखिए इसकी लाइटिंग अगर आप देखें तो जबरदस्त है और काफी बड़े साइज के अंदर है। कमर्शियल यूज के लिए इस तरह की ये जो गाड़ियां यूज होती हैं, इसको घर में यूज करना चाहें घर में भी कर सकते हैं, नहीं तो आप कमर्शियली भी किसी मॉल्स वगैरह में भी ये गाड़ी परचेज करके और इससे आप पर डे अच्छी खासी अर्निंग निकाल सकते हैं। और काफी अच्छा बैकअप रहता है इनका। इसके अंदर क्या क्या फंक्शन है सर? ये जो है आपका लेटेस्ट मॉडल है, फुल साइज के अंदर मॉडल। अच्छा, ये फुल साइज आपको कहीं मिलेगा नहीं, इससे हैवी गाड़ी नहीं। अच्छा, ये फुल साइज है, बड़ी सबसे बड़ी गाड़ी है। अच्छा, एलईडी लाइट्स के अंदर है। ये ओपन हो जाता है दोनों तरफ इसका गेट। सीटर के अंदर है, बच्चे कंफर्टेबली बैठ के आराम से चला। ये भी रिमोट है, आप रिमोट से चला सकते हो, मैनेज कर सकते हो। ओके। एक्स्ट्रा फीचर ये है कि आप इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट भी कर सकते हो। एफएम सिस्टम, एफएम वगैरह भी चल जाता है इसमें। 4x4 है, इसमें 12 वोल्ट की बैटरी है। ओके। चारों पहिए में मोटर लगी है। अच्छा, 4x4 है ये दोस्तों। आपने देखा होगा जीप वगैरह जो 4x4 होती है, ये 4 व्हील्स ड्राइव होती है, चारों व्हील्स में पावर होती है इसके। और ये देखिए इसका फंक्शन कुछ इस तरह का फंक्शन है इसके अंदर। ब्लूटूथ वगैरह यूज कर सकते हो, एफएम सिस्टम भी है। ओके। इसके अंदर लाइट ऑप्शन है,
पैंट्रा फैब्रिक सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। सारे ही ऑप्शन है, मतलब बच्चा इसमें बैठ के पूरे एंजॉय कर सकता है। और ये कितने प्राइस की है सर? ये पड़ेगी 19,500 रुपए की होलसेल प्राइस है ये। 19,500 रुपया होलसेल प्राइस है। अच्छा, कुछ इसमें बार्गेनिंग वगैरह भी होती है सर आपके यहाँ पे? सेट वाले आपको रेट बता रहा हूँ, बार्गेनिंग वाला कोई काम। अच्छा, बार्गेनिंग वाला नहीं होता, रेट फिक्स होता है। अच्छा, इनमें कुछ अगर मान लो कुछ खराबी आ जाती है तो इसको? खराबी होगी आप लेके आइए, ठीक हो जाएगी। जो भी खर्चा होगा आपको पे करना पड़ेगा, गारंटी कोई नहीं। अच्छा, गारंटी कुछ नहीं होती, खराबी हो जाती है तो यहीं लेके आनी पड़ेगी, ठीक हो जाएगी। ओके, जो भी खर्चा आपको पे करना। तो इस तरह की देखिए कार्स, बाइक दोस्तों बहुत ही अच्छी अच्छी आपको यहाँ पर मिलती हैं, क्योंकि ये बड़ी होलसेल की मार्केट है यहाँ पर झंडेवालन के अंदर। और यहाँ पर इस तरह से जो है लेटेस्ट मॉडल आपको हर टाइम मिलते रहते हैं। ये देखिए काफी अच्छी अच्छी कितनी प्यारी सी कार है। और ये वाली कार, इसका क्या प्राइस है सर? ये 9,000 रुपए की। ओके, 6,000 मेटालिक कलर के अंदर 9,000 की रेंज है। 9,000 रुपए की। बच्चा छोटा है, आप एडजस्टेबल कर सकते हैं। अच्छा, हैंडल भी एडजस्टेबल है। ऊपर से कर सकते हो। ये भी विद रिमोट है, रिमोट से आप गाड़ी को सिम भी करा सकते हैं। ओके ओके, इसमें सिम भी करें। अच्छा अच्छा, ये स्विंग भी करती है इस तरह से। देखिए ध्यान से देखेंगे तो ये साइड से लेगा ऊपर इसके। अच्छा, बच्चे को ये एक तरह से झुलाने का काम भी करती है। आप इसमें बिठा के बच्चे को झुला भी सकते हैं, और अगर आपको घुमाना है स्पीड भी कंट्रोल हो जाएगी। और आगे से ओके, शॉकर अच्छे हैं, और सामने से देखें तो लुक भी बड़ी जबरदस्त आ रही है इसकी। और ये किस रेट की है सर? 9,000 रुपए की। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत सारी ऐसी कारें हैं जो आपको लगभग इस रेट के अंदर मिल जाएंगी। आप अपने बच्चों को कभी उसके बर्थडे पे या ऐसे गिफ्ट भी कर सकते हैं, या फिर आपको चाहिए कमर्शियल पर्पज के लिए कि आप ऐसे ही किसी मॉल्स वगैरह में इस तरह का बिजनेस करना चाहते हैं, इनको बेचना चाहते हैं, या फिर आप इनको अपना लेकर और बच्चों को घुमाने का इस तरह से कोई व्यवसाय करना चाहते हैं छोटा मोटा, तो उनके लिए भी आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। ये देखिए, ये बहुत ही कुछ हैवी लग रही है। इसको क्या बोलते हैं सर वैसे? ये ट्रक है। ओके, अच्छा, 12 वोल्ट की बैटरी है, डबल मोटर के अंदर। ये भी कॉमर्शियली यूज कर सकते हैं। अच्छा, सारे फंक्शन ओपन साइज में बच्चा आगे यूज कर लेते हैं। ओके ओके, तो म्यूजिक लगभग सभी में म्यूजिक मिल जाएगा, मैनुअली ऑटोमेटिक दोनों है, और कमर्शियल यूज के लिए चलती है। ये वाला मॉडल मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पर वॉकर भी मिल जाएंगे देखिए बच्चों के लिए, तो काफी सारे वॉकर्स के भी मॉडल्स हैं। ये वाला क्या रेट का होगा सर? ये पड़ेगा आपको 450 रुपए का। ये सारे म्यूजिकल के अंदर है, अगर आप कोई भी ले सारे म्यूजिकल है सारे। ये वाला ऑप्शन है कि 450 का पड़े 4 इंच पाइप का है। अच्छा अच्छा, ये इंडियन वॉकर में से ये वाला मॉडल है। हाँ जी, ये 550 का। इसके अंदर 8 पहिए हो जाएंगे। अच्छा, इसमें प्लास्टिक का घेरा बना दिया। ओके, व्हील्स बढ़ गए और प्लास्टिक का घेरा हो गया। इसमें जो आपने देखा था स्टील के थे। दोनों ऑप्शन है, आप इसमें बच्चे के खेलने के लिए, और सेल डालने पे म्यूजिक भी बजेगा। ये 550 रुपए की रेंज में। अच्छा, ये 550 रुपए में, नीचे प्लास्टिक में। वॉकर चाहिए हाँ जी, हाइट के हिसाब से करने के लिए, तो आपको इस तरह के मॉडल मिलेंगे। बच्चा छोटा है, हाइट ऊपर से कर सकते हैं। ओके ओके, इसके अंदर है सारे ऑप्शन आते हैं। इसमें 2 तरह के मॉडल मेरे पास है, यानी का फर्क है, और व्हील्स का बाकी सेम। ओके ओके, तो ये वॉकर्स की भी वैरायटी दोस्तों यहाँ पर मिली। तो काफी सारे आइटम है, मैंने यहाँ आपको दिखाया कि क्या क्या चीजें यहाँ पर इस मार्केट के अंदर मिलती है। अगर वॉकर में आपको फुल साइज हैवी क्वालिटी चाहिए तो आपको। अच्छा, हैवी क्वालिटी में भी। ओके, इसका बेस थोड़ा बड़ा हो गया, इसमें साथ में जंपिंग पैड भी है इसमें, देखिए नीचे। बच्चा छोटा है तो आप गाड़ी को लॉकिंग भी करा सकते हैं। ओके, अच्छा, इसमें रॉकिंग भी कर सकते हैं, इसमें जंपिंग पैड भी लगा हुआ है, और इसमें छतरी भी लगी हुई है। अगर आप धूप वगैरह में कहीं जा रहे हैं घूमने, तो आप इससे छतरी भी लगा सकते हैं। देखिए, अभी लगा के दिखाते हैं आपको। इस तरह से हैंडल लग जाता है। ओके, तो ये इसमें हैंडल भी हो गया, ऊपर ये। ओके, और इसका रेट क्या होगा? सर ये पड़ेगा 2500। ये 2500 रुपए का यहाँ पर मिलेगा आपको। वॉकर चलाने बच्चे को आपसे वॉकर दे सकते हैं। तो अब ये जो है वॉकर बन गया। ओके, तो बहुत अच्छा, स्टॉपर भी लगे हुए हैं। तो मल्टी फंक्शन है ये, इसमें सारे फंक्शन अवेलेबल है।
और इस तरह की आप इसको ढाक सकते इस तरह की काफी सारी जो है वैरायटियां यहाँ पर इसके अंदर मिलती हैं। और वेट भी देखें तो इसका अच्छा खासा वेट है। तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ से दिखाने की कोशिश की है, यहाँ पर आपको बाइक्स दिखाई है, स्कूटी दिखाई है और साथ में वॉकर्स भी आपको दिखाएंगे। ये सारी चीजें यहाँ आपको इस मार्केट से होलसेल रेट में मिलती है। तो वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों मुझे जरूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। अगर कोई भी चीज आप यहाँ से लेना चाहते हैं तो बड़ी ही आसानी से ले सकते हैं यहाँ पर आकर, क्योंकि इनका एड्रेस और कॉन्टेक्ट डिटेल मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो अगर आप इनको कॉन्टेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। तो वीडियो के बारे में जो भी सुझाव हो जरूर बताइएगा दोस्तों। अभी मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।